109 टू माई अनदर व्लॉग। तो क्या हाल चाल आपके, आई होप सब बढ़िया होंगे, मौज में होंगे। तो थोड़ी सी आपको विंड नॉइस देखने को मिल सकती है क्योंकि हेलमेट का वाइजर हो रखा है ख़राब, तो थोड़ी हवा ज़्यादा आ रही है। तो आज करने वाले हैं हम बहुत दिनों बाद स्पीड टेस्ट यामाहा MT-15 की, जो हमने पिछले 7-8 महीने पहले की थी। बहुत अच्छा सपोर्ट दिखाया था आप लोगों ने, तो फिर से हम दोबारा टॉप स्पीड टेस्ट करने आ चुके हैं और आज अपने गांव में ही हैं। तो अभी कुछ ही देर बाद में अच्छी रोड आने वाली है, मौका देख के वहाँ से करेंगे हम टॉप स्पीड टेस्ट। और इस टाइम पे स्कूल कॉलेज का भी टाइम है, तो बच्चे भी बहुत ज़्यादा हैं रोड पे, उनको ध्यान में रखते हुए हम टॉप स्पीड टेस्ट करेंगे। तो पहले रोड डिसाइड करेंगे कौन सी रोड पे हमें करनी है। तो चलो वो जगह देखते हैं और फिर टेस्ट करते हैं इसकी टॉप स्पीड। देखते हैं यहाँ से वहाँ तक की अगर गियर की टॉप स्पीड टेस्ट कर सके हम, तो फर्स्ट पहले हम गियर की टॉप स्पीड टेस्ट करेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड पे कितनी जा रही है, और फिर करेंगे हम प्रॉपर इसकी टॉप स्पीड कितनी जा रही है। तो इसका शायद 2000 किलोमीटर चल गई है, 1500 से 2000 किलोमीटर सर्विस करवाने के बाद। तो देखते हैं क्या परफॉर्मेंस रहती है सर्विस के बाद। बीच में ये हाफ हो गया। तो अभी गियर की स्पीड टेस्ट करते हैं। व्यू का थोड़ा सा यार एंगल कुछ यूँ ही आ रहा है, सामने कुछ लोग आ रहे हैं, वो साइड हो जाएं एक बार, फिर हम टेस्ट करते हैं। तो कमेंट में बताना अपनी बाइक, और ये मॉडल है MT-15 का 223, और 1 साल कंप्लीट हो गया भाई अपने बाइक को। तो देखते हैं पावर कैसी रहती है, वही है ज़्यादा है। तो हम लेते हैं पहले फर्स्ट गियर में, अभी ये न्यूट्रल में है, अभी फर्स्ट गियर में लेंगे। और फर्स्ट गियर में कितनी जा रही है ये 44, 66 सेकंड में, थर्ड में 92, और 109 फिफ्थ में। देख रहे हो गांव की रोड, ये चारों तरफ हरियाली सी छाई हुई है इधर। और अभी निकलेंगे यहाँ से, आगे से ये टॉप स्पीड टेस्ट होगी, यहाँ से हम निकलेंगे 115। गियर के ऊपर करें तो हम बहुत बढ़िया जा रही है भाई, 118 गई है 6th गियर में। गियर पे हम बात करें तो, और प्रॉपर कितनी जाएगी वो तो भाई अभी तक ट्राई भी नहीं किया। 118 नहीं, 118 में तो मैंने डाउन की थी, 124 गई थी। कमेंट में ज़रूर बताना कि गियर की टॉप स्पीड कैसी है इसकी। और अभी हम बात करेंगे इसकी फुल टॉप स्पीड की, तो उसके लिए अभी दोबारा कोई रोड देखनी पड़ेगी आगे, क्योंकि पीछे हम जा नहीं सकते, वही स्कूल वाला इशू। अभी रोड के इर्द गिर्द बच्चे घूम रहे हैं, उनकी गाड़ी बस आ रही है अभी, तो वहाँ हम कर नहीं सकते। तो यहाँ आते जाते देखते हैं, कहीं एक मोड़ आएगा आगे, उससे आगे अगर रास्ता सीधा मिलता है तो हम फिर से ट्राई करेंगे, वरना अपने घर की साइड में करेंगे। और ये भाई गांव की हरियाली, अभी कुछ दिन ब्लॉग्स गांव में बनेंगे। यहाँ पे यार कोई राइडर है भी नहीं मेरे अलावा इस इलाके में, तो हमारे तो शायद इस डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, मेरे तो जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें ही है राइडर है, लेकिन ब्लॉग कोई बनाता नहीं है उनमें, 1-2 होंगे शायद। भाई घर से 8 किलोमीटर आ गया मैं, ट्राई करते हैं दोबारा कहीं और। भाई और यात्रा फिर से करते हैं ट्राई।
122। एक 127 पे अटक गई भाई, 127 अटक गई भाई। ये तो 127 पे अटक रही है यार। 2 बार ट्राई कर लिया। तो भाई ये है यामाहा की टॉप स्पीड, देख लिया होगा आपने। अब आगे ट्राई, रोड ख़राब है थोड़ी। पहले भी इसी रोड पे किया था मैं पीछे, और अभी भी इसी रोड पे कर रहा हूँ, देख लो। 127 से आगे जा ही नहीं रही यार। और 5 डाउन 6 अप में भी ये नहीं भाग रही भाई। क्या ही टॉप स्पीड है यार यामाहा की। बोलते हैं 145 जाएगी, 150 तक जाएगी, ये 130 तो क्रॉस नहीं कर रही। शोरूम में बात करना पड़ेगा भाई शोरूम वालों से कि चक्कर क्या है, मसला क्या है, भाग क्यों नहीं रही है। वो ट्राई करना पड़ेगा एक बार शोरूम में जाके। तो टॉप स्पीड तो आपने देख ली होगी। अब क्या पता ये 127 क्यों जा रही है। वो 6th गियर में गई थी 124 और टॉप गई है 127। तो कुछ बता नहीं सकते क्या मिस्टेक हो रही है। अगर ऑयल का इशू लगता है तो ऑयल अब की बार ऑयल चेंज करके देखें क्या पावर रहती है। वो टॉप स्पीड आपने देख ली। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि राइडिंग गियर ज़रूर पहने। जैसे मैंने जैकेट पहन रखी है, बहुत भयंकर गर्मी है फिर भी मैंने जैकेट पहन रखी है, तो आप ज़रूर पहने। हेलमेट पहने, और हेलमेट तो अगर ग्लो करोगे तो हेलमेट तो पहनोगे, वो ज़रूरी है। और जैकेट ज़रूरी है। राइडिंग पैंट नहीं है तो नी पैड रखो। मेरे नी पैड खो चुके थे तो मैंने ये मिस्टेक की, लापरवाही की। आगे से मैं नहीं करूँगा। बहुत ज़रूरी है, चाहे बाइक कैसे भी सही चले या ख़राब चले, लेकिन राइडिंग गियर बहुत ज़रूरी है। तो आप राइडिंग गियर ज़रूर पहने और फिर ये टॉप स्पीड टेस्ट करें। ब्रेक दोनों चेक करें, प्रॉपर बाइक चेक करके फिर आप टॉप स्पीड के लिए निकलें या राइड करने के लिए निकलें। आप अपनी सेफ्टी फर्स्ट है भाई। तो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, और कमेंट में ज़रूर बताना कि ब्लॉग कैसा लगा। और टॉप स्पीड क्या एक्चुअल में यामाहा की यही है या ज़्यादा है। मैं तो जहाँ तक देखा हूँ 35 तक देखा हूँ, 135 तक। वहाँ तक तो मैंने टॉप स्पीड देखी है, उससे ऊपर मैं अभी तक देखा नहीं। अगर आपकी बाइक जाती है तो आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो बस आज के लिए इतना ही था।